अगर आपकी कार में स्टीयरिंग काटने में कुछ इस तरीके की आवाज आ रही है तो एक एक्सपेंसिव कंपोनेंट को रिप्लेस करने से पहले देखिए इस रील में कि एग्जैक्टली ये प्रॉब्लम क्या हो सकती है। यूजुअली ये जो प्रॉब्लम होती है वो शॉकअप्स में होती है। जो शॉकअप होता है उसमें 3 पार्ट्स इंक्लूड होते हैं, डैम्पर, स्प्रिंग और शॉकर माउंट। डैम्पर का काम होता है डैम्प एब्जॉर्ब करना, स्प्रिंग का काम होता है कि गाड़ी वापस अपनी ग्राउंड लेवल क्लियरेंस पे आ जाए, और शॉकर के अंदर एक बेयरिंग होता है जो कि रोटेट करता है जैसे ही आप स्टीयरिंग काटते हैं। तो जब स्टीयरिंग काटते हैं तो जरूरी नहीं कि आपका जो शॉकअप है वो कंप्लीटली खराब हो। इसकी बजाय आप सिर्फ और सिर्फ शॉकर माउंट जो शॉकअप के टॉप पे लगा रहता है उसको रिप्लेस कराने से आपकी कार की ये आवाज बंद हो सकती है। जो बेयरिंग होता है वो टाइम के हिसाब से या रनिंग के हिसाब से वेयर आउट हो जाता है, जिसके कारण से वो स्टीयरिंग काटने में आवाज आती है। तो अपने कंप्लीट शॉकअप को रिप्लेस करने के बजाय, जिसका खर्चा लगभग 12 से 13 हजार रुपए हो जाता है, इसके रिप्लेस में सिर्फ आप शॉकर माउंट को ही रिप्लेस कराएं तो आपका बहुत सारा खर्चा बच जाएगा। अगर आप अपनी कार की सस्पेंशन की प्रॉब्लम को डायग्नोस करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू एंड हैव अ गुड डे।